खुशामदीद नाजरीन, सारा न्यूज चैनल में आप सभी का खैर मकदम है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने हैदराबाद के सैलाब से मुतासरा इलाकों का अचानक दौरा किया। वजीर आला जिन्होंने बलकमपेट में सैलाब से मुतासरा कॉलोनियों का अचानक दौरा किया और बारिश से तबाहशुदा इलाकों का मुआयना किया। उन्होंने हाइड्रा कमिश्नर एवी रंगनाथ और म्यूनिसिपल अहदेदारों से सैलाब के असरात के बारे में दरियाफ्त किया और अहदेदारों को हिदायत दी कि वो मुनासिब एहतियात बरतें, क्योंकि हैदराबाद में एक बार फिर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। दरे असना गुज़िश्ता 3 दिनों से हैदराबाद में अपना इलाही रूप दिखा रहे। हुक्काम शहर के रिहायशियों को एक और बारिश के लिए तैयार रहने का तनबिया दे रहे। वजीर आला ने महसूस किया कि कॉलोनी रोड से स्टॉर्म वाटर ड्रेन ऊंचा है और नाला तंग होने से सैलाब की शिद्दत में इजाफा हो रहा। सीएम रेवंत रेड्डी ने बुद्धा नगर अमीरपेट में एक छोटे लड़के जसवंत को फोन किया और सैलाब की सूरत हाल के बारे में दरियाफ्त किया। 7वीं जमात में पढ़ने वाले लड़के ने वजीर आला को बताया कि सैलाब का पानी इसके घर में दाखिल हुआ और इसकी तमाम किताबें भीग गई। वजीर आला ने लड़के को यकीन दिलाया कि वो सैलाब की सूरत हाल को रोकने के लिए मुस्तकिल हल फराहम करेंगे। वजीर आला ने मशवरा दिया कि नकासी आब के निज़ाम को फौरी तौर पर हमवार किया जाए और सैलाबी पानी का बहाव आसान किया जाए। मुकामी लोगों की शिकायत है, कुछ लोगों ने मुलाहका गंगूबाई बस्ती कंठा को भरकर इसे पार्किंग के लिए इस्तेमाल करके तजावुजात कायम किए। पेश है हमारे नुमाइंदे रिपोर्टर मोहम्मद मोहसिन की ये खुसूसी रिपोर्ट। इसी तरह की मज़ीद तफसीलात से जुड़े रहने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करना ना भूलें।